Hi, Assalamu Alaikum. Enter to learn, go forth to serve is the motto of this great institution in which I, Sayyid Wajihul Husnain, is standing to bring you the message and the importance of this great institution to you. Yes, a very renowned name, Sindh Madrasatul Islam, that was founded in 1885 with a vision to create the awareness among the Muslims that how social and Islamic teachings can bring the success for them, a great success. We Muslims cannot deny ever the fact of this institution who had given us the person who proved the motto of this institution true by serving his life for us. Dear fellows, this is the place where the minds of all the Muslims were set for one goal. And by achieving that goal, now we youth are having the advantage of that well brought up tree. Yes, that is our country. Moving on further, for this institution, we will be glad to talk about the great student of this institution. Yes, none other than our Qaid, Mr. Muhammad Ali Jinnah. Being a student, we must follow his guidelines to get the good outcomes of our life. We all must say, Qaid Azam, Zindabad. August 14, SV Pakistani. No doubt, you and me could not be able to enjoy this day ever. If the person is Tom is just behind me, who has served his life for us and for the nation. A person born in December 1876 had done and recall over a golden word. Yes, Mr. Muhammad Ali Jinnah, our Qaid, our nation founder. We are his dream that he saw while putting all of his efforts for getting a separate state for us. Being here today, we are going to let you know that the place where our great and beloved leader Qaid Azam Muhammad Ali Jinnah is buried, how this place gives us a message to live for the others, to fight for the others, and to put all our efforts and assets for bringing ourselves up for the benefits of the others. Hi, this is the place where I am standing, is the passage towards the grave of our great Qaid. Apparently this passage seems to be so easy to us, but bloodshedding, hurdles, riots behind this is unforgettable, ever. As this personality lost his life after giving us the gift of a separate nation, it's all to be understood by all of us. Honor and privilege to taking you inside the tomb of Qaid Azam Muhammad Ali Jinnah. There is a silence, and this silence shows the message, this encouragement which brought together a Muslim in a one platform, and in the end we got the independence from the slavery. The greatest freedom fighter of subcontinent appeared, who reject incentive of Britons with disdain and achieved the greatest country of the world, Pakistan, whose tomb is just behind of me. Junoon se aur ishq se milti hai azadi.
के आर्किटेक्ट थे याया मर्चेंट, उनके फैमिली फ्रेंड भी थे। और याया मर्चेंट साहब की मैं कहता हूँ क्वालिफिकेशन ये भी थी कि बॉम्बे में जिना साहब का एक बड़ा पैलेशियल किस्म का बंगलो है, वो भी याया मर्चेंट साहब ने बनाया था। तो मिस फातिमा जिना ने याया मर्चेंट को कमीशन किया। 58 में काम शुरू हुआ, 59 में काम शुरू हुआ, 60 तक ये बेसमेंट कम्प्लीट हो गया। 60 में ऊपर काम जो है ऊपर वाला हिस्सा उधर काम शुरू हुआ और 64 में वो कंप्लीट हो गया। उसका स्ट्रक्चर वही ज़माना था जब पाकिस्तान में मार्बल डिस्कवर हुई थी, राइट। तो ऊपर जो मार्बल लगी हुई है वो वहाँ से आई थी, फाटा के एरिया से। और जिस शक्ल में आप इस डोम को देख रहे हैं, ऊपर की बात करूँ, वो 1970 में मुकम्मल हुआ, 71 में इनॉग्रेट हुआ। 71 में जनरल याया थे, फिर ईरान की तरफ से उन्होंने ऑफ़र की थी टोम में ऊपर डोम के अंदर टाइल्स लगाने की। आपने देखा ना, अजरबैजान, तुर्कमानिस्तान, टर्की, ईरान, बड़ी खूबसूरत मज़ार वगैरह मकबरे हैं। तो ईरान ने वो ऑफ़र की थी और उसमें काम भी शुरू हो गया था 74 से। लेकिन फिर 74 में काम शुरू हो गया था, फिर वहाँ ईरान में रेवोल्यूशन आ गई, 79 में वो काम बंद हो गया और वो वर्कर छोड़ छाड़ के चले गए। तो वो पड़ा रहा कुछ अर्से, लेकिन वो फिर हार्डली 35% काम था, फिर उसको उतार दिया गया क्योंकि कोई नियर फ्यूचर में नज़र नहीं आ रहा था काम होता हुआ। अब ईरान ने फिर इंटरेस्ट लिया है, उन्होंने ड्राइंग्स ले गए हैं, नक्शे ले गए हैं और वो चाहते हैं कि वो काम जो एज अ फ्रेंड जो उन्होंने शुरू किया था उसको फिर से कंप्लीट किया जाए। ऊपर जो आप शैंडलियर देख रहे हैं, ये चीन के मुसलमानों की तरफ से तोहफा है, 80 फुट का वो है और टोम इटसेल्फ 101 फुट ऊँचा है। ये तो जनरल बातें होगी। बाकी ये आप देखेंगे, चारों तो 8 दीवारें हैं, इट्स ए ऑक्टगन, आउटसाइड इज स्क्वायर और 12 फुट चौड़ी दीवारें हैं, ठीक है ना जी। लोड मज़ार का दीवारों के ऊपर है और ये अंदर को इंक्लाइंड है, ऐसे दीवारें सीधी नहीं है ऊपर, ये अंदर को इंक्लाइंड है, ठीक है ना। और वो जैसे मैंने कहा 12 फुट की ऊपर जो हम देख रहे हैं थोड़ा सा आर्ट हुआ हुआ है यहाँ भी। ये मैं बताता चलूँ, ये ओरिजिनली नहीं था, ये सीमेंट की दीवारें थी, ठीक है जी। यहाँ बाहर जो मार्बल लगी हुई है ना, बाहर जो मार्बल लगी हुई है उसको कहते हैं ऑफसेट डिज़ाइन। एक मार्बल पीस यहाँ लगी हुई है, दूसरी यहाँ, क्योंकि अंदर को जा रहा है ना, अंदर को जा रहा है, एक यहाँ है, दूसरी यहाँ है, तीसरी यहाँ पे है। तो बन्नी बनती जाती थी, तो वह पीरियड ऑफ टाइम वहाँ से पानी सीपेज करके यहाँ आ जाया करता था, ये लाइट पॉइंट्स में से या इंच आधा इंच पानी। फिर वो 160,000 जॉइंट्स सील किए गए, उसके बाद पानी नहीं आया। लेकिन ये दीवारें सेम ज़दा हो गई थी नीचे की ना, फिर इनको स्क्रैप किया गया, उसके बाद इसके और फिर एक हल्का सा प्लास्टर करके ये मार्बल लगी। ये अभी कोई 6 साल हुए हैं, ये मार्बल लगी। और ये सारी मार्बल अगर आप देखें नज़दीक से, सब हैंड कार्व्ड है। ये स्टार्स जो नज़र आ रहे हैं, ये 8 स्टार्स की प्लेटें हैं, ये हैंड कार्विंग हुई है कम्प्लीटली। और इसी तरह ये ऊपर जो डिज़ाइन है, ये ऊपर और सेंटर में, ये भी कार्विंग हुई हुई है, जैसे हमारे कब्रिस्तान के बाहर बैठे हुए ना थोड़ी छलनी लेके। और ये डिज़ाइन वो है जो ये है, ये जो है ये मार्बल एम्बेडेड है इसके अंदर ना, वो उसके अंदर कार्विंग हुई हुई है। ये अब 6 साल हुआ काम नीचे का। इसी तरह ये शीशे का इसके वक्त बड़ी डिस्कशन हुई क्योंकि सारे स्टार्स एक जैसे हैं। तो फिर ये वेरी राइटली फैसला किया गया कि अगर सब स्टार्स में शीशे लगा दिए जाए ना, तो वो मज़ार वाला तकद्दस नहीं रहेगा ना, महल नुमा चीज़ लगेगी। एक डिज़ाइन की खातिर 4 के अंदर शीशे लगे हैं। और ये भी बड़ा ज़बरदस्त काम हुआ हुआ है, 12 पीस हैं और सब एक जैसे हैं, एक ही साइज़ के हैं, एक ही तरह उसने जड़े हुए हैं, ठीक है जी। अथर मीर, मैं रिटायर्ड मेजर हूँ, मैं प्रोजेक्ट मैनेजर हूँ, ठीक है जी। और ये गार्ड जो आप ऊपर देख रहे हैं, ये सेरेमोनियल गार्ड है, इसका सिक्योरिटी से ताल्लुक नहीं है। 4 महीने आर्मी, 4 महीने नेवी, 4 महीने एयरफोर्स, और 3 दिन होते हैं जब यही ड्यूटी कैडेट्स आके परफॉर्म करते हैं। आजकल जैसे कैडेट्स प्रैक्टिस शुरू हो गई है, 14 अगस्त को नेवी के कैडेट्स आते हैं, 6 सितंबर को एयरफोर्स के कैडेट्स आते हैं और 25 दिसंबर को आर्मी के कैडेट्स आते हैं, और वो यही ड्यूटी परफॉर्म करते हैं।
बाकी मैंने कहा सब बातें बताता चलूँ, गार्डन नहीं बना था। ये 61 एकड़ पे गार्डन है जो कि एक ह्यूज गार्डन है, ये गार्डन नहीं बना था। इधर 20-20, 30-30 फुट के खड्डे हुआ करते थे। तो जुनेजो साहब के ज़माने में कार्रवाई शुरू हुई थी, ड्राइंग्स बननी ये वो, फिर हमारी हुकूमतें रोज़ बदलती रहती थी। नवाज शरीफ की सेकेंड गवर्नमेंट में ये काम शुरू हो गया था, लैंडस्केपिंग हो गई थी बिल्कुल ठीक ठाक सब कुछ। तो उसके बाद फिर आपको पता है नवाज शरीफ के साथ क्या हुआ, फिर आर्मी ने टेक ओवर करके 8 महीने में ये गार्डन बनाया है जो कि एक बिग टास्क है। और ये गार्डन 7 लेवल्स पर है, 7 लेवल का कंसेप्ट है, 7 आसमान, और 7वें आसमान पे जिना साहब का मज़ार है, ये कंसेप्ट है उसका। राइट जी, थैंक यू वेरी मच सर। एट लास्ट माय डियर फ्रेंड्स, इट्स टाइम टू पे आवर सल्यूट एंड गिवनेस टू आवर काइट, आवर फाउंडर एंड आवर आइडेंटिटी प्रोवाइडर। ऑन दिस ओकेजन ऑफ 14 अगस्त, वी ऑन बिहाफ ऑफ everyone sitting out there, and we would like to thank our guide from the core of our hearts. As you had served your life in gifting us this remarkable land named Pakistan, we owe you this prosperity and development of our country. May Allah give all of us the courage like you, wisdom like you, and thinking like you. Now it's a time when we pay our gratefulness to मोहतरमा फातमा जिना, सरदार अब्दुल रब निश्तर, नूरुल अमीन एंड मिस्टर एंड मिसेस राना लियाकत अली खान। आउट ऑफ 796,056 स्क्वायर किलोमीटर ऑफ अवर कंट्री, 61 हेक्टर्स ऑफ दिस एरिया इज इनफ कलेक्ट द मैसेज ऑफ क्रिएशन ऑफ पाकिस्तान। इन द एंड वी वुड लाइक टू से कायदे आजम जिंदाबाद, पाकिस्तान जिंदाबाद। Winding up our documentary on the behalf of the student of Casbett Institute, Hadri Campus, we would like to end with our great national anthem,